किरण सर से मिला, अच्छा ट्रीटमेंट हुआ मेरा बेटी का। मेरा नाम कृष्णा है, मेरा बेटी का नाम मुरादा है। मेरा बेटी को 7 डे से फीवर और कफ बहुत ज़्यादा था, तो मैं किरण सर से मिला। तो किरण सर मेरे को सलूशन दिया कि ज़्यादा प्रॉब्लम है बच्ची को, उसको सर्जरी करना पड़ता कैसे भी। वो सर्जरी होने के बाद तो अभी मेरा बेटी बहुत अच्छा है। अच्छा से खिलाने के लिए सर बोला और उसको देखभाल अच्छा से करने के लिए बोला। सर बोल दिया स्कूल भी जा सकते हैं। अच्छा ट्रीटमेंट हुआ मेरा बेटी का।